إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وقال تعالى في موضع آخر إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ تمام قسم کی تعریف حمد و ثنا کبریائی بڑائی بزرگی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے ہم تمام انسانوں کو پیدا کیا اور ہم تمام لوگوں کو رمضان المبارک کا مہینہ عطا فرمایا اور رمضان المبارک کے مہینے کے ساتھ ساتھ ہمیں شب قدر کی رات عنایت فرمائی. بعد از درود و سلام ہو اللہ کے تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر, خصوصاً اللہ کے آخری نبی تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر. حاضرین مجلس, دینی میرے بھائیوں, نوجوان دوستوں, عزیز بچوں, پردہ نشین ماؤں اور بہنوں, جیسا کہ اعلان کر کے بتایا جا چکا ہے کہ آج ہمارے اور آپ کے درمیان ہمارے مہمان خصوصی فضیلۃ الشیخ جرجیس احمد سراری حفیظ اللہ تشریف فرما ہے. آج ہم اس لیے اکٹھا ہوئے ہیں کہ ہم کو قرآن اور حدیث کی بات کو سن کر اس کو اپنے عملی زندگی کے اندر نافذ کریں. اور آج لیلۃ القدر کی رات ہے, اس رات میں اللہ رب العالمین کی عبادت کریں, توبہ استغفار کا اہتمام کریں, نوافل کا اہتمام کریں. محترم سامعین, میں اپنی بات کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے اللہ رب العالمین کے کلام سے اس بزم کا آغاز کرنا چاہتا ہوں. میں دعوت دیتا ہوں فضیلۃ الشیخ قاری حفیظ الرحمن حفیظ اللہ کو کہ موصوف آئیں, تلاوت کلام اللہ کے ذریعے اس بزم کا آغاز کریں. فضیلۃ الشیخ قاری حفیظ الرحمن حفیظ اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما
ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. السلام عليكم. अभी तक हम और आप तिलावत कलाम अल्लाह समाप्त फरमा रहे थे। अब इसके बाद मैं बड़े ही अदबो एहतराम से अपने मेहमान खुसूसी फदीलत शेख जर्जीस अहमद सिराजी हफीदुल्लाह से दरख्वास्त करता हूँ कि आए और हम सामईन को कुरान और हदीस के जरिए मुस्तफीद फरमाएं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ہر قسم کی تعریف توصیف کبریائی و بڑائی ساری حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و سزاوار ہے جو وحدہ لا شریک ہے جو رب العرش العظیم ہے جو رب العالمین ہے جو احکم الحاکمین ہے کائنات کی ہر شے پر قادر قادر مطلق علی کل شے قدیر اور اسی سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین قیامت کی صبح تک درود و سلام کے بے شمار پھولوں کی بارش فرما تمام پیغمبروں پر اور بالخصوص رحمت للعالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم صلی وسلم بارک علیہ. آج 27 اس 27 شب قدر اطلاع آپ کو بہت پہلے سے تھی جب آپ لوگوں نے یہاں ایک پروگرام منعقد کیا تھا اور اسی وقت جمعے کے دن اسی ممبر پر کھڑے ہو کر میں نے اس بات کا اعلان بھی کیا تھا کہ شب قدر 27 رات میں میں یہاں آؤں گا اور آج سوناپور بھانڈوب کی اس عظیم و شان مسجد کے اندر آپ یہاں جمع ہوئے ہیں. میں اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ الہ العالمین ہمارے اٹھنے ہمارے بیٹھنے کو قبول فرما اور جو اس مہینے میں ہم نے عبادتیں کی ہیں اور جو کچھ دن باقی رہ گئے ہیں ہم جو عبادتیں کرنے والے ہیں اللہ تو ان کو قبول فرما. میرا ابھی آپ کے یہاں سے پروگرام ختم کرنے کے بعد ایک دوسرا پروگرام بھی ہے اور مجھے کافی دور ابھی جانا بھی ہے مالونی میں ملاٹ اور 2 کے بعد ادھر بھی میرا خطاب ہونا ہے اور پھر صبح کی میری فلائٹ ہے میں واپس ہو جاؤں گا
दुआ कीजिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से कि जो बातें कही जाएं कहने वालों को भी और सुनने वालों को भी उस पर अमल की पूरी पूरी तौफीक अता। मैंने जुमे के खुतबे में इशारा किया था कल कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो रोजे फर्ज किए हैं उसका एक मकसद बताया था और वो मकसद है लअल्लकुम तत्तकून, तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए। और मैंने कल ये भी आपको बताया था कि तकवा ही इबादत की रूह है। अगर किसी इंसान की इबादत में तकवा नहीं है तो वो चीज बेजान है और उसकी कोई हैसियत नहीं। हम गौर करें बुखारी शरीफ की उस हदीस पर, उस रिवायत पर कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जहन्नम के अंदर सबसे पहले तीन किस्म के लोग डाले जाएंगे। वो आखिर क्यों डाले जाएंगे, वजह क्या है? सबसे पहले शहीद को जहन्नम में डाला जाएगा, शहीद। हम गौर करें जिसका मकाम व मर्तबा इतना बड़ा है कि शहीद जब मैदान महशर में अपने रब के सामने आएगा इस हाल में कि उसके जिस्म से खून टपक रहा होगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा अपने इस बंदे से क्या मैं हिसाब लूं, क्या इससे हिसाब किताब करूं, ये तो अपना जान, अपनी जान, अपना माल सब कुछ मेरी राह में कुर्बान करके चला आया, जाओ इसको जन्नत के अंदर दाखिल कर दूं। शहीद के जिस्म से निकलने वाले खून के पहले कतरे पर ही अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको जन्नत की बशारत दे देता है कि तुम जन्नती हो। लेकिन अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि शहीद को ही सबसे पहले जहन्नम में भी डाला जाएगा, वजह क्या है? उसने लड़ा होगा, तलवार चलाई होगी, अपना घर, अपना मकान, अपनी बीवी, अपने बच्चे छोड़कर वो मैदाने जंग में गया होगा और सब कुछ कुर्बान करके लड़ते हुए वो भी शहीद हो गया। बीवी छोड़ी, बच्चे छोड़े, जमीन छोड़ी, जायदाद छोड़ी, प्रॉपर्टी छोड़ी, यहां तक कि अपनी जान तक का नजराना उसने दे दिया। लेकिन जा कहां रहा है? जहन्नम में। वजह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वजह सिर्फ यह है कि उसने ये जंग, ये जिहाद एलाए कलिमतुल्लाह के लिए नहीं किया, अल्लाह के कलमे को बुलंद करने के लिए और अल्लाह की खुशनूदी और रजा के लिए नहीं किया, बल्कि इसलिए वो मैदान जंग में लड़ा कि लोग उसे बहुत बड़ा बहादुर कहे। यानी तकवे से उसकी का ये अमल, ये इबादत खाली हो गई और जैसे ही उसकी इबादत से ये तकवा निकला उसका जिहाद भी बेकार, यहां तक कि उसकी जान भी बेकार, घर मकान बिल्डिंग जमीन जायदाद सब कुछ छोड़ने, बीवी बच्चे सब कुछ छोड़ने के बावजूद खुद भी वो जहन्नम के अंदर जा रहा। अमीर दौलतमंद पैसे वाला जिसने खूब खर्च किया होगा अल्लाह की राह, खूब खर्च किया होगा, लो घर पे भीड़ लगाता है लोगों को, आओ गरीब, वो देता है, लुटाता है, सबका किया होगा, खैरात किया होगा, लेकिन ये अमीर भी कहां जाएगा? जहन्नम में। वजह इसने अल्लाह की रजामंदी और खुशनूदी के लिए सबका और खैरात नहीं किया, बल्कि इसलिए किया होगा कि लोग उसे बहुत बड़ा सखी कहें, लोग उसे बहुत बड़ा फयाज कहें। जहां ये तकवा निकला इस इबादत से, सबका और खैरात से, ज़कात से, जहां तकवा निकला और जहां रिया और नमूद आया कि लोग उसे बहुत बड़ा सखी कहें, बहुत बड़ा खर्च करने वाला कहें, ये उसके दिल में पैदा हुआ, उसका पैसा भी गया, सबका खैरात बेकार हो गया और ये आदमी खुद कहां जा रहा है? जहन्नम के अंदर। और तीसरे नंबर पर हम जैसे लोग भी लाइन में,
आलिम कुरान, आलिम हदीस, हुफाज, सारी बहुत सी किताबें लिखी होंगी, बहुत अच्छी तकरीरें की होंगी, अपने जज्बाती तकरीरों से लोगों को अपना गर्वीदा बना लिया होगा, लेकिन उसने ये दावत और तबलीग का काम अल्लाह की रजामंदी के लिए नहीं किया होगा, बल्कि इसलिए किया होगा कि लोग उसे बहुत बड़ा आलिम कहें, लोग उसे बहुत बड़ा दीन का जानकार कहें। जहां ये चीज किसी भी आलिम के अंदर, हाफिज के अंदर, कारी के अंदर, जहां ये चीज दाखिल हुई, उसकी दावत और तबलीग बेकार, बड़ी से बड़ी किताब लिखना बेकार। अभी आदमी रात रात भर तकरीरें करने के बावजूद भी कहां जा रहा है? जहन्नम में। क्यों? क्योंकि इसकी इबादत के अंदर से तकवे की रूह निकल गई, और जब रूह ही निकल गई तो बेजान इबादत की, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन को कोई कदर नहीं हुई। मेरे प्यारे साथियों, इस चीज को याद रखिए, इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल इम्रिइन मा नवा, बुखारी की रिवायत। हर आमल का दारो मदार नीयत पर है, हर नेक आमल का, नेक और लगा लीजिए उसके साथ, हर अच्छे आमल का दारो मदार नीयत पर है। मैंने आमल के साथ नेक का लफ्ज इसलिए लगा दिया है क्योंकि बुरे आमल का दारो मदार नीयतों पर नहीं होता है, बुरा आमल बुरा ही रहता है, चाहे उसके अंदर नीयत कितनी ही अच्छी क्यों ना हो, वो अच्छा नहीं हो जाएगा। इसलिए नेक अमल का दारो मदार नियत पर है। आप चोरी करें किसी सुनार की दुकान में और सोना गोल्ड वगैरह चुरा लें, लेकिन आपकी नियत यह है कि मैं इसको अपने ऊपर खर्च नहीं करूंगा। हमारे गांव में, हमारे मोहल्ले में एक बहुत गरीब लड़की रहती है, उसके माँ बाप के पास कुछ नहीं है, हम इस सोने को या चांदी को बेचकर उस गरीब लड़की की शादी करा देंगे, हम इसका एक रुपया भी अपने ऊपर खर्च नहीं करेंगे। देखिए, नीयत आपकी अच्छी है, आपकी नीयत अच्छी है, लेकिन इस अच्छी नीयत के बावजूद भी आपके लिए चोरी करना जायज नहीं हो जाएगा। चोरी चोरी रहेगी, हराम हराम ही रहेगा। अब आप कहिए मैंने अपने ऊपर खर्च थोड़ी किया है, अरे मेरी तो नीयत अच्छी है, हम नेक, हम तो गरीब लड़की की शादी कराएंगे। लेकिन मेरे भाइयों, इस अच्छी नीयत की वजह से एक गलत काम हलाल नहीं हो जाएगा, जायज नहीं हो जाएगा। इसलिए ये कहना कि हर अमल का दारो मदार नीयत पर है, गलत है। हर अमल का दारो मदार नीयत पर नहीं है, हर अच्छे अमल का दारो मदार नीयत पर है। नमाज अगर आप इस नियत से पढ़ते हैं कि अल्लाह खुश हो तो ठीक, अगर नमाज इस नियत से पढ़ते हैं कि आप हज करके आए हैं, अगर नमाज नहीं पढ़ेंगे तो लोग क्या कहेंगे कि देखो हाजी होके कमीना नमाज नहीं पढ़ता है। मेरे भाइयों, नमाज तो आप पढ़ रहे हैं लेकिन इस नियत से पढ़ रहे हैं कि लोग कहेंगे देखो हज हज करके आया, हाजी होके नमाज नहीं पढ़ रहा। आप सदका कर रहे हैं, काम तो अच्छा है, लेकिन नियत यह है कि अगर हम कुछ नहीं देंगे तो लोग कहेंगे देखो इतना बड़ा पैसे वाला होके भी गरीबों की मदद नहीं करता है। मेरे भाइयों, अच्छे काम में नियत अच्छी होनी चाहिए, अच्छे काम में नियत जहां बुरी हुई अच्छा काम भी आपका बेकार, नियत अच्छी होनी चाहिए। सही बुखारी के अंदर एक वाक्य आया है, उस वाक्य की तरफ हम आपको लेकर चलते हैं, जरा देखिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बनी इसराइल के अंदर एक शख्स था, उस जमाने में एक आदमी था, बड़ा नेक था, उसके पास कुछ जखीरा था जिसको वो सदका करना चाहता था, लेकिन वो इस हिसाब से सदका करना चाहता था कि किसी को मैं दूध दाहिने हाथ से दूं तो बाएं हाथ को खबर भी ना हो। इसलिए उसने सोचा कि इसके लिए रात का वक्त ज्यादा मौजू है, रात का वक्त ज्यादा मुनासिब है, वो शख्स रात के अंधेरे में, रात की तारीकी में अपने सदके और ज़कात का, खैरात का माल लेकर निकलता है और किसी गरीब आदमी की मदद करना चाहता है। उसने रात के अंधेरे में एक शख्स को देखा, इसने पूछा भाई तुम इतनी रात में कैसे निकले हो? उसने कहा आपको मतलब,
कहा मैं पूछ रहा हूं, मैं तो किसी जरूरतमंद को ढूंढ रहा हूं। उस आदमी ने कहा कि भाई रात में कोई निकलेगा तो जरूरतमंद ही तो होगा, मैं भी जरूरतमंद हूं, बोलिए क्या करोगे आप। उसने कहा हाँ बाकी रात के अंधेरे में कोई निकलेगा तो जरूरतमंद ही होगा, मेरे पास वो सदके का माल है, मैं तुम्हें देना चाहता हूं, ये माल आप ले लीजिए। उसने सदके का माल उसको दे दिया। उसके बाद वो अपने घर आया, सुबह की नमाज पढ़ने के बाद जब सूरज थोड़ा सा बुलंद हुआ वो बाहर निकला। जब बाहर निकला तो बाजार में एक शोर हो रहा था, मार्केट के अंदर एक चर्चा था। अल्लाह का नेक बंदा रात की तारीकी में रात के अंधेरे में निकला और वो किसी गरीब की किसी मुफलिस की मदद करना चाहता था लेकिन धोखा खा गया। चाय की होटलों में जैसे हम लोगों के चर्चे होते हैं ऐसी वहां मार्केट में चर्चे हो रहे हैं। अल्लाह का नेक बंदा रात में किसी गरीब आदमी की मदद करना चाहता था लेकिन धोखा खा गया और उसने अपने सदके का माल किसी अमीर आदमी को दे दिया। अमीर को सबका देना जायज नहीं है, इसने अमीर को दे दिया, बज़ाहिर नाजायज काम लेकिन नीयत अच्छी थी। नीयत क्या थी कि मैं किसी गरीब की मदद करूं और ऐसे करूं कि दाहिने हाथ से दू बाएं हाथ को भी पता न चले, लेकिन गलती कर गया, धोखा खा गया और एक अमीर को मदद कर दी। जब घर आया तो कहने लगा कि लालमीन देख मैं किसी अमीर को सदका नहीं देना चाहता था, मैं ये नाजायज काम नहीं करना चाहता था लेकिन मैं धोखा खा गया, मुझसे गलती हो गई। अल्लाह तू मेरे दिल के हाल को अच्छी तरीके से जानता है कि मेरे दिल में अमीर की मदद करना, अमीर को सदका देना नहीं था लेकिन धोखा हो गया। मेरे पास सदके का और भी माल है, आज रात में लेकर निकलूंगा, अरे अल्लाह आज की रात में तू मेरी मदद फरमाना। जब आधी रात गुजर चुकी है यार भी फिर सदके का माल लेकर निकला और किसी गरीब आदमी की तलाश करने लगा। रात के अंधेरे में इस आदमी की नजर एक और शक्ति ऊपर पड़ती है। इस आदमी ने उससे पूछा कि तुम यहाँ क्यों निकले हो, इतनी रात में तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो उसने कहा कि एक मजबूर आदमी ही रात में निकलता है, खुशहाल आदमी क्यों निकलेगा, मैं मजबूर इंसान हूं इसलिए मैं रात की तारीकी में निकला हूं, मेरे बच्चे भूखे हैं तो मैं क्या करूं। इस आदमी ने चुपके से सदके का माल उसको दे दिया। सुबह की नमाज पढ़ी, सूरज थोड़ा बुलंद हुआ, फिर बाजार की तरफ गया, मार्केट की तरफ गया। आज फिर शोर सुनता है बाजार के अंदर, मार्केट के अंदर। किसी को पता ही नहीं कि यही आदमी है जो मदद कर रहा है। तुमने सुना इस तरीके के अंदर की चर्चे, अरे तुमने सुना क्या हुआ, रात में एक आदमी निकला तो किसी गरीब की मदद करना चाहता था, चोर की मदद कर रहा है, इसी से कह रहे हैं। यह आदमी अपने घर आया और कहता है इलाहल आलमीन चोर को भी सबका देना जायज नहीं, आज भी मैं गलती कर गया, धोखा खा गया लेकिन तू मेरी नीयत को अच्छी तरीके से जानता है, अय अल्लाह चोर की मदद करना ये मेरा इरादा ही नहीं था लेकिन मैं धोखा खा गया, अय अल्लाह अगर मुझे इस पर कोई सवाब न दे तो कम से कम गुनाह भी मत देना क्योंकि मेरा इरादा चोर की मदद करने का नहीं था। मेरे पास आज भी कुछ सदके का माल है और जितना माल है आज मैं फिर किसी गरीब की मदद करूंगा, आज तू मेरी मदद फरमाना। वो रात की तारीकी में तीसरे दिन सदका करने के लिए निकला। अली बाबा 40 चोर वाली कहानी नहीं है, बुखारी शरीफ की हदीस के अंदर ये वाकया है। वो रात की तारीकी में फिर सदके का माल लेकर निकला। आज उसने रात की तारीकी में अंधेरे में एक औरत को देखा। उसने सोचा इतनी रात में कोई औरत जो निकलेगी वाकई वो मजबूर होगी। उसने उससे पूछा कि बहन तुम्हारा निकलना कैसे हुआ। वो रोना शुरू कर देती है और अपनी मजबूरियां बताना शुरू कर देती है। इस आदमी ने कहा अच्छा ठीक है रोइए मत, ये सत्य का माल है मेरा, मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूं, किसी को बताइएगा नहीं कि किसने दिया। जाओ और सदके का माल लेकर चली गई और ये अपने घर आया। सुबह फिर निकला, बाजार के अंदर गया, चर्चे हो रहे हैं। अल्लाह का कोई नेक बंदा आज भी
धोखा खा गया, वो सबके का मालिक किसी गरीब को देना चाहता था, लेकिन आज भी उसने मदद किसी बदचलन और जानी औरत की कर दी। वो पेशावर औरत थी जो रात की तारीखी में निकलती थी और अब कस्टमर भूखा करती थी और अपना जिस्म बेचकर अपना धंधा चलाती थी। आज भी एक जानी और बदचलन आदमी को वो सदका दे आया। ये शख्स अपने घर आया और घर आने के बाद कहता है इलाह आलमीन, मेरे पास सदके का जितना भी माल था सारा का सारा माल मेरा खत्म हो गया, लेकिन किसी जायज जगह पर नहीं पहुंच पाया, किसी अच्छी जगह पर नहीं पहुंच पाया। आय अल्लाह, मैंने रात का वक्त इसलिए मुतय्यन किया था ताकि दाएं हाथ से दूर तो बाएं हाथ को भी खबर ना हो, मेरी नीयत तो ये थी, लेकिन तीनों दिन में गलती कर गया। आय अल्लाह, अगर मुझे सवाब न दे तो अजाब भी मत देना क्योंकि गलत में पहुंच गया है। ऐ अल्लाह, इस पर मुझे आसाब मत देना, आज की रात उसके पास सदका करने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए वो निकला भी नहीं है, रात में सो रहा है। जब सोता है तो ख्वाब में देखता है कि कोई पुकार कर उससे कह रहा है, ऐ अल्लाह के नेक बंदे, अल्लाह ने तेरे सदके को कबूल कर लिया, अगर चित्तू ने गलत जगह पर दिया लेकिन तेरी नीयत अच्छी थी, तेरी नीयत गलत जगह पर सदका करने की नहीं थी, तेरी नीयत अच्छी थी और इस नीयत की वजह से अल्लाह ने तेरे सदके को कबूल कर लिया और तेरे सदके के माल से अल्लाह ने उन तीनों को भी हिदायत दी। अमीर आदमी ने वो सदका गरीबों पर खर्च कर दिया, चोर ने अपनी चोरी से तौबा कर ली और सदके का माल खाकर वो दानिया बदचलन औरत भी इतना माला माल हो गई कि उसने अपनी जिनाकारी और बदकारी से तौबा कर ली। मेरे प्यारे साथियों, बुखारी की ये पूरी हदीस बयान करने के बाद मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूं आपको कि देखिए, नीयत अच्छी थी, बेचारा जानबूझकर गलत जगह पर नहीं देना चाहता था, लेकिन अल्लाह ताला ने नीयत अच्छी होने की वजह से इसके सदके को कबूल कर लिया। और यही सदका अगर जानबूझकर अमीर को देता तो गुनाह पड़ता, जानबूझकर चोर को देता तो गुनाह पड़ता, जानबूझकर किसी गलत जगह पर खर्च करता तो गुनाह पड़ता, लेकिन नीयत इसकी अच्छी थी कि हम दाएं हाथ से दें और बाएं हाथ को खबर ना हो और मजबूर आदमी को जाए, लेकिन बेचारा धोखा खा गया। यह हदीस हमें यह भी बताती है कि किसी आदमी की जाहिरी शक्ल सूरत और जाहिरी हालात अगर दिख रहे हो कि परेशान है, अगरचे वो मक्कारी कर रहा हो, अगरचे वो धोखा दे रहा हो, लेकिन आप जाहिरी शक्ल सूरत अंदाजा लगा रहे हैं कि मजबूर है और आप अच्छी नियत से उसको सदका दे रहे हैं, खैरात दे रहे हैं, तो आपका सदका और आपकी खैरात तो कबूल होगी, लेकिन अजाब लेने वाले को पड़ेगा अगर वो गरीबों का हक मार के खुद ले रहा है। इसका मतलब यह है कि वो दूसरे गरीब और मिस्कीनों का हक मार रहा है, तो इसको भी धोखाधड़ी का अजाब मिलेगा, लेकिन उस आदमी का कुछ सही होगा जिसने उसकी जाहिरी शक्ल सूरत को देखकर उसका ताबुन फरमाया। तो मेरे भाइयों, नीयत अच्छी होनी चाहिए। नीयत को तो याद होगा ना, नियत ईद में तो सब कुछ है। वो वाकया याद है ना, वो जंगल से गुजर रहा था और सहरा से जा रहा था वो आदमी, जिसकी ऊंट पर बहुत सा घर का सारा सामान लदा हुआ था, सस्ताने के लिए दरख्त के नीचे अपने ऊंट को बांध देता है और लेट जाता है, सोकर उठता है तो क्या देखता है, मेरा ऊंट गायब, पूरा ऊंट गायब, घर का सारा सामान उस पर लदा हुआ, उसके पैरों के नीचे से तो जमीन सरक गई। अल्लाह, ये क्या हुआ। कभी वो इस पहाड़ी के ऊपर चढ़कर देखता है मेरा ऊंट मिल जाए, नहीं मिला। कभी उस पहाड़ी पे चढ़ के देखता है कि मेरा ऊंट मिल जाए, नहीं मिलता। कभी कहीं देखता, कभी इस झाड़ी पे, कभी उस झाड़ी में, नहीं मिलता। थका हुआ सुबह से लेकर शाम तक ढूंढते ढूंढते और तलाश करते करते थक गया, ऊंट नहीं मिला। फिर उसी जगह पर आ गया जहां उसने ऊंट बांधा था और फिर दरख्त के साय में थोड़ा सा लेट जाता है कि मैं सस्ता लूं, रात भर यही आराम करूं, कल सुबह फिर देखूंगा कि ऊंट कहाँ है, तलाश करूंगा। अचानक उसकी आंख लग जाती है, थोड़ी देर के बाद आंख खुलती है तो क्या देखता है कि मेरा ऊंट उसी दरख्त से बंधा हुआ है। ढूंढा तो नहीं मिला, तलाश किया तो नहीं मिला, आंख खुली तो देखा उसी जगह पर बंधा हुआ है। अल्लाह, सुबह से लेकर शाम तक ढूंढा तो नहीं मिला। और अचानक अब उसने सामान चेक किया, बुखारी की रिवायत, सामान चेक किया, मेरी वाहन हूं बहु सेम टू सेम, सारा सामान उसकी उम्र लगा हुआ है, एक दाना भी कम नहीं है, जितना सामान घर से लेकर निकला था वो सारा मौजूद है। तो अब क्या कहता है, बुखारी की रिवायत देखिए, उस मारे खुशी के जब ऊंट गायब हुआ तो पैरों के नीचे से जमीन तरक गई,
और जब अचानक ऊंट आ गया, दिन भर ढूंढा तलाश किया तो मिला नहीं, और अचानक जब ऊंट को देखा कि ऊंट यही बना हुआ है, तो इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ, इतना खुश हुआ कि मारे खुशी में, मारे खुशी के वो ये उल्टे जुमले बोल गया, अल्लाहुम्मा अंता दीवाना रब्बुक। बुखारी के इन जुमलों पर गौर करो, मारे खुशी के वो ये जुमले अदा करता है, अल्लाहुम्मा अंता दीवाना रब्बुक। वाकई अल्लाह मान गया तेरी कुदरत को। एक ऊंट को सुबह से शाम तक मैं तलाश करता रहा, मेरी मेहनत रंग नहीं लाई, मैं ढूंढता रहा लेकिन ऊंट नहीं मिला, और अचानक इस दरख्त के पास में आया और आंख खुली तो देखा कि ऊंट बंधा हुआ है। वाकई तू मेरा बंदा और मैं तेरा रब हूं। उल्टा बोल गया, कहना ये चाह रहा था कि वाकई तू मेरा रब और मैं तेरा बंदा हूं, लेकिन क्या बोल गया, अल्लाहुम्मा अंता अब्दी, वाकई तू मेरा बंदा, वाना रब्बुक और मैं तेरा रब हूं। अगर बजाहिर देखा जाए तो ये जुमले इतने डेंजर हैं, इतने खतरनाक हैं कि अगर जानबूझकर कोई आदमी कह दे तो उसके काफिर होने में कोई शक ही नहीं है। फिरौन ने भी ये जुमले नहीं कहे थे, कुरान पढ़िए, इसने वो जुमले अपनी जबान से निकाले हैं जो फिरौन के भी ज्यादा खतरनाक। अरे फिरौन तो लोगों से कहता था अना रब्बू को मुलाला, मैं तुम्हारा रब हूं, वो अल्लाह से नहीं कहता था कि अल्लाह मैं तेरा भी रब हूं। फिरौन ने कभी अपने आप को अल्लाह का रब नहीं कहा, वो लोगों से कहता था कि मुझे मुझे अपना रब कहो, अना रब्बुकुम अला, मैं तुम्हारा सबसे बड़ा रब हूं। वो लोगों से कहता था कि मैं तुम्हारा रब हूं, लेकिन कभी उसने अल्लाह से नहीं कहा कि मैं तेरा भी रब हूं। इसने तो अल्लाह ही से कह दिया कि तू मेरा बंदा और मैं तेरा रब हूं। देखा जाए तो फिरौन से ज्यादा खतरनाक जुमले इसने अपनी जबान से अदा किए, लेकिन फिरौन को क्या मिला, गर्क हो गया, समंदर में डूब गया, और दूसरे रब कहता है कि आमंतु बिरब्बि मूसा व हारून, मैं मूसा और हारून के रब पर ईमान लाया, लेकिन अल्लाह ने उस वक्त उसके ईमान को कबूल नहीं किया, रद्द कर दिया। और फिरौन से ज्यादा खतरनाक जुमले इस बंदे ने कहे कि तू मेरा बंदा मैं तेरा रब, लेकिन इसके जुमले सुनकर अल्लाह मुस्कुरा दिया, अल्लाह हंस दिया। क्यों? क्योंकि फिरौन ने जो जुमले कहे थे वो जानबूझकर कहे थे, और इस शख्स ने अनजाने में कहे हैं। इसके की नीयत नहीं थी, इसके दिल का इरादा नहीं था कि अल्लाह को अपना बंदा और अपने आप को अल्लाह का रब कहे। इसके दिल में ये नीयत नहीं थी, नीयत यही थी कि तू मेरा रब और मैं तेरा बंदा, यही कहना चाहता था। लेकिन मारे खुशी के ऊंट पाकर अपना सामान देखकर उस बेचारे को पता नहीं चल रहा कि क्या कह रहा है, उसके मुंह से क्या निकल रहा है, तो मारे खुशी के कह गया वाकई तू मेरा बंदा और मैं तेरा रब हूं। गौर करो, इस अच्छी नीयत की वजह से इस आदमी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुछ नहीं कहा। पूरे महीने रोजे रखे हैं, सोच लो नियतें क्या थी हमारी और आपकी। जो रोजा इफ्तार करा रहे हो ना 250-300 आदमियों का, इसका मकसद क्या है? फोटो खींच रहे हो, व्हाट्सएप पे डाल रहे हो, आज मेरे यहां रोजा इफ्तार है, इफ्तार पार्टी है। अगर आप अल्लाह की खुशनुदी के लिए कर रहे हैं तो ठीक, अगर इसलिए कि लोग कहें देखो माशाल्लाह 250 आदमियों का इफ्तार कराया, कितना नेक आदमी, देखो 250, अगर ये और इस नियत से अगर व्हाट्सएप ग्रुप सोशल मीडिया पे आपने छोड़ा है तो आपने फिर इबादत नहीं की बल्कि ठलुओं के पेट में खाना ठूसा। बस ये याद रखिएगा, कुर्बानी का बकरा लाए सब फोटो खींचाऊ, आप लोग कमेंट पे पूछ रहे हैं कितने का आया है, 25,000 का, माशाल्लाह। अब आप यही सुनना चाह रहे हैं कि लोग कहें कि माशाल्लाह कितना अच्छा बकरा, सऊदीया गए हज करने उमरा करने, खाने काबा के सामने खड़े होकर हराम बांध के फोटो खींच रहे, डाल दिया सोशल मीडिया पे, लोग कह रहे हैं अरे भाई कब गए, कब गए, दुआ करना। आप दिखाना चाह, दिलों का हाल तो अल्लाह जान, अगर आप दिखाना चाह रहे हैं कि लोग ये कहें कि देखो वो हज करने गया उमरा करने गया, मेरे प्यारे साथियों, अगर इसलिए कि लोग मेरे हज और उमरे की तारीफ करें, अगर इस नियत से आपने सोशल मीडिया पे डाला है तो अपने हज और उमरे की खैर मनाइए, अपनी कुर्बानी की खैर मनाइए, अपनी नमाजों की और अपनी इबादतों की खैर मनाइए, अपने रोजे की खैर मनाइए। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने रमजान के रोजे फर्ज किए ताकि तक्वा हमारे अंदर पैदा हो जाए,
नमाज से भी तकवा पैदा होता है लेकिन रोजे के बराबर नहीं, जकात देने से भी तकवा पैदा होता है लेकिन रोजे जैसा नहीं, हज करने से भी तकवा पैदा होता है लेकिन रोजे जैसा नहीं। आपने 100 आदमियों की दावत की है ना रोजा इफ्तार में, आपको नहीं मालूम कि जो 100 आदमी आपके दस्तरखान पे खा रहे हैं क्या सब रोजे से हैं? आप तो रोजा इफ्तार करा रहे हैं लेकिन इसमें कितने ऐसे लोग हैं जो बेचारे बेरोजगार हैं लेकिन आपको पता नहीं है। इसीलिए तो कहा कुल्लु अमल इब्नि आदम लहू इल्ला सियाम, हर अमल अल्लाह के लिए है सिवाय रोजे के, हर अमल इंसान का उसके लिए है सिवाय रोजे के। कुल अमल इब्ने आदम लहू, आदमी का इंसान का हर अमल उसके लिए है, जो वो करता है वो उसके लिए, इल्ला सियाम सिवाय रोजे के। फइन्नहु ली व अना अजजी बिही, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाता है हदीस कुदसी है कि सिवाय रोजे के रोजा बंदे ने मेरे लिए रखा है और मैं अपने हाथ से अपने बंदे को इनाम दूंगा, इसका बदला मैं अपने हाथ से दूंगा। अजीब सी बात नहीं लग रही है? अजीब सी बात नहीं लग रही? हर आमल बंदे का उसी के लिए है। क्यों? क्या नमाज बंदे के लिए है? ज़कात क्या बंदे के लिए है? हज क्या बंदे के लिए है? सदका और खैरात करना क्या बंदे के लिए है? अरे हर आमल तो इंसान अल्लाह ही के लिए करता है लेकिन अल्लाह के नबी कह रहे हैं, अल्लाह फरमाता है और अल्लाह क्या फरमा रहा है, हर इंसान का अमल उसी के लिए है, इल्ला सियाम सिवाय रोजे के। ये अजीब सा नहीं लग रहा है? हाँ, नमाज बंदे के लिए इसलिए कि नमाज आदमी पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है। जर्जी साहब आप असर में कहां थे? मैंने कह दिया सोनापुर भांडोप में। आप इमाम साहब से पूछ सकते हैं कि इमाम साहब जर्जी साहब थे कि नहीं थे? पता चल गया नहीं थे, भांडा फूट गया पता चल गया। लेकिन मेरी बीवी मायके गई, बच्चे पढ़ने गए, घर में कोई नहीं, फ्रिज खोली, ठंडा पानी मैंने पिया, ये मेरी बीवी तक को नहीं मालूम, मेरे बच्चों तक को नहीं मालूम, आपको भी नहीं मालूम, और आपके साथ रोजा इफ्तार करने के लिए मैं बैठ गया। मेरे भाइयों बताइए क्या इसका पता चल सकता है किसी को? इसीलिए फरमाया फइन्नहु ली व अना अज्जी बिही, रोजा मेरे बंदे ने मेरे लिए रखा है, बदला भी मैं दूंगा। फजर की नमाज देखते हैं, सहरी खाई आदमी ने, एक तो सिस्टम ही खराब है, सहरी बिल्कुल लास्ट टाइम पर करना चाहिए। हम यहां 3:30 बजे या कभी गए इधर उधर और पराठा और कबाब और शीरमाल और खीर खावा के आए और लेट गए, अब सहरी करने की जरूरत ही नहीं। सुन्नतें कैसी मुर्दा होती चली जा रही है मेरे भाइयों। अब हम आज सो गए, फजर सहरी की और सो गए, अजान हुई, बीबी ने कहा चलो भाई ना अजान हो रही है, अरे नींद आ रही है, रात भर जागा हूं, सो गए तो सुबह पढ़ लेंगे, नहीं पढ़ी नमाज। अब वही बीवी सुबह खाना लेके आ गई जोहर में, लो खाना खा लो। अरे पागल है क्या, सहरी की तो रोजे से हूं। अरे कोई बात नहीं खाना खा लो। अरे मैं रोजे से हूं। अरे तो क्या हुआ, खाना खा लो। अरे पागल है, रोजे में खाया नहीं जाता। अरे मैं किसी को नहीं बोलूंगी, बच्चे सब स्कूल है, तुम खाना खा लो। मैं ना आपके बाप को बोलूंगी, ना आपकी बहनों को, ना भाई, किसी को नहीं, तुम खाना खा लो, मैं किसी को नहीं बोलूंगी। अरे पागल है क्या, मैं रोजे से हूं। अरे जब मैं कह रही हूं किसी को नहीं बोलूंगी, आप खाना खा लीजिए, कोई नहीं देख रहा, चुपके से खा लीजिए। अरे कोई नहीं देख रहा तो क्या हुआ, अल्लाह तो देख रहा है। नमाज फजर की जब छोड़े थे तो उस वक्त ये तसव्वुर क्यों नहीं आया कि अल्लाह देख रहा है, क्यों सो गए? आज तुम कोई लुकमा नहीं खा रहे हो, क्यों? अल्लाह देख रहा है। फिर फजर में कैसे सो गए, जोहर के वक्त कैसे सोते रहे, या उठने के बावजूद भी नमाज नहीं पढ़ी, क्यों? इसका मतलब यह कि नमाज ने वो तकवा पैदा नहीं किया जो रोजे ने। आपको क्यों पानी पीने से डर लग रहा है? अल्लाह तो देख रहा है, अल्लाह के खौफ ने आपको खाने और पीने से रोक के रखा। अल्लाह कहता कि मेरे बंदे ने ये रोजा मेरे लिए रखा, इसलिए इनाम भी मैं अपने हाथ से अपने बंदे को दूंगा। मैं अभी उस तरफ नहीं जाना चाहता। तो मेरे प्यारे साथियों अब गौर करो कि क्यों कहा। हर इंसान नियतों पर गौर करे कि वो किस नियत से रोजे रख रहा है, किस नियत से इफ्तार करा रहा है, किस नियत से आप हज करने जा रहे हो। हर इबादत जो है वो हर चीज में देखी जाएगी नियत। नमाज पढ़ रहे हैं वो उसमें भी नियत देखी जाएगी। अभी हमने बताया था ना, आदमी शनिचर को गायब, इतवार को गायब, सोमवार को गायब, मंगल को गायब, बुध को गायब, जुमरात को गायब, और जुमे को पहली सफ में बैठा मौलाना जर्जी साहब आए हैं, जगह नहीं मिलेगी मस्जिद में।
मैं अपने ऊपर ढाल के एक मिसाल दे रहा हूं, आम महीनों में रमजान छोड़ दीजिए आप, और खतीब आते हैं तो मस्जिद नहीं भर रही है, ऐलान हो गया सोशल मीडिया पे जज साहब आ रहे हैं, जुमे 11 बजे बेचारा आके पहली सब में बैठ गया है, सऊदी अरब का रुमाल भी डाल दिया, जन्नत फिरदौस भी लगा ली है उसने, आज जजी साहब का खुतबा सुनेंगे, आज फला बड़े मौलाना आ रहे हैं उनका खुतबा सुन आके बैठ गया। ये वो आदमी है जो शनिचर गायब, इतवार गायब, सोमवार गायब, मंगल गायब, बुध गायब, जुमरात गायब, जुमे में पहली सब में बैठा है। जजी साहब ने खुतबा खत्म करके पूछा, माशाल्लाह आज तो बहुत जल्दी आ गए मौलाना साहब, आपका बहुत नाम सुना था, आप चापलूसी देखिए। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं, दुआ करिए हमारे लिए। हाँ ठीक है मौलाना साहब, दुआ करेंगे। अच्छा ये बताइए कि हमने तो आपको कल नहीं देखा था यहाँ। चुप, नहीं साहब वो कल थोड़ा बिजी था, परसों शनिचर को नहीं आए, इतवार को नहीं, कि पूरे हफ्ते 6 दिन गए, आज तुम पहले आ गए, क्या वजह क्या है? आज जुमा था। अच्छा मतलब जुमे को अल्लाह देखता है बकिया दिन नहीं देखता? नहीं नहीं ऐसी बात नहीं मौलाना, आज जुमा था। अरे वही तो पूछना चाह रहा हूं, जुमे से क्या मतलब? और दिन भी तो अल्लाह देखता है जो आज देख रहा है, आज क्यों आए? बोलते बोलते उसको फंसाया इधर उधर, तब लास्ट में बोला, मौलाना साहब बात ये नहीं है, बात ये है कि अगर जुमे की भी नमाज नहीं पढ़ेंगे तो हमारा समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे कि देखो कितना कमीना इंसान है जुमे तक की नमाज नहीं पढ़ता, कहो ना इसलिए आए थे। अब ये नमाज जो जुमे की पढ़ी है आपने, गांव वालों के डर से, मोहल्ले वालों के डर से, अल्लाह की कसम ये इबादत नहीं है, इस मस्जिद में बैठा हुआ है। आपने रुकू अल्लाह के लिए किया ही नहीं, आपने ये कयाम अल्लाह के लिए किया ही नहीं, आपने ये सजदा अल्लाह के लिए किया ही नहीं, हफ्ते भर गायब, एक टाइम की जुमे की नमाज भी पढ़ी होगी लोगों के, गांव वालों के, मोहल्ले वालों के डर से। इसी को कहा अल्लाह के रसूल ने बुखारी की रिवायत, मन सल्ला युराई फकद अशरक, जिसने लोगों को दिखाने के लिए नमाज अदा की, नमाज पढ़ी, उसने शिर्क किया। इसी को कहा शिर्क, एक वक्त की नमाज भी पढ़ी तो उसमें भी शिर्क। हर चीज में देखी जाएगी, हर चीज के अंदर नियत देखी जाएगी। मन सल्ला युराई फकद अशरक, जिसने लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी उसने शिर्क किया। हज का मैदान है, अगर इसलिए गए हो कि लोग तुम्हें बहुत बड़ा हाजी कहें, ये इसलिए गए हो कि लोग ये कहेंगे पैसे वाला होते हुए भी हज नहीं किया तो हज बेकार, वरना हज के मैदान में भी इखलास ऐसा कूट कूट के पैदा किया गया है कि आज सारे कपड़े अपने अपने रूम में छोड़ो और एहराम की हालत में तुम्हें आना है, सबका एहराम का रंग एक, सबके जिस्म पर एक ही कपड़ा होगा, अमीरी और गरीबी के फर्क को मिटा दिया गया है, अमीरी और गरीबी के फर्क को खत्म कर दिया गया है, कोई अमीर नहीं कोई गरीब नहीं, एक ही लाइन में सब लगे हुए हैं, चीख रहे अरफात के मैदान में, लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक का माना ही होता हाजिर, अल्लाह मैं हाजिर हूं, गोया कि एक मुजरिम इस बात का ऐलान कर रहा है, इलाहल आलमीन मैं हिंदुस्तान से, मैं पाकिस्तान से, मैं स्विट्जरलैंड से, मैं ऑस्ट्रेलिया से, मैं इराक से, मैं ईरान से, मैं अमेरिका से, मैं फ्रांस से, मैं जापान से, मैं उर्दून से, मैं अलजजायर से, आए अल्लाह अपने सर पर गुनाहों की पोटरी लाद कर तेरे दरबार में आया हूं, अपने आप को हमने सरेंडर कर दिया। जैसे पुलिस किसी को गोली मार रही हो, देखते ही शूट कर देने का ऑर्डर हो, लेकिन वो भागता हुआ किसी तरीके से कोर्ट पहुंच गया और कोर्ट ने यह ऐलान कर दिया, अगर 1 महीने के अंदर अंदर उसने अपने आप को आत्मसमर्पण नहीं किया तो उसको शूट कर दिया जाए, तो बेचारा छिप छिपा कर कोर्ट में आता है और अपने आप को आत्मसमर्पण कर देता, सरेंडर कर देता है, गोया कि ये मुजरिम अल्लाह के दरबार में अपने आप को सरेंडर कर रहा है, आत्मसमर्पण, और अल्लाह मैं अपने गुनाहों का बोझ लाद कर तेरे दरबार में आया हूँ, लब्बैक लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, हाय अल्लाह मैंने अपने आप को सरेंडर कर दिया। उधर आवाज आती है, अल्लाह भी आसमाने दुनिया पर आ जाता है, फर
फरमाता है मेरे बंद आए फरिश्तों गवाह रहना, मेरे बंदे ने हमें अपना मालिक मान लिया है, अब कौन सा दर है मेरे दर के अलावा जहां ये जाएगा। जब इसने मुझे मालिक मान लिया और मेरे सामने सरेंडर कर दिया तो मैंने भी इनको गुनाहों से ऐसी पाक को साफ कर दिया का मा वाला था तुम मोहा, जैसे इनकी माँ ने आज ही इनको अपने पेट से पैदा किया है, जैसे आज ही ये जन्म लिए हो, जैसे धोबी की भट्टी में कपड़े का मैल कुचैन साफ हो जाता है, मैंने भी इनके गुनाहों को माफ कर दिया। माफ कीजिएगा, किसी का हक मार के गए होगे तो हज के मैदान में वो हज के अंदर और हज में वो भी वो माफ नहीं होगा। ये याद रखिएगा, ये मत सोचना कि हम किसी की 5 लाख 10 लाख की जमीन हड़प कर लें, हक मार लें और 2 लाख रुपए ले जाके हज कर दें, अल्लाह को माफ कर ही देगा। ये तस्वीर निकाल दीजिएगा जहन से, तो उधर भी तकवा देखा जाएगा, तकवा कुर्बानी के अंदर भी है। चाहे कितना बड़ा बकरा और चाहे कितनी कुर्बानियां कर डालो, उसने ये बता दिया। कुरान क्या कहता है, लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक्वा मिनकुम। कुर्बानी के जानवर का गोश्त और उसका खून अल्लाह को नहीं पहुंचता, ये तसव्वुर ही गलत है। लन यनाल अल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा, गोश्त और खून अल्लाह को नहीं पहुंचता, फिर क्या पहुंचता, वला तयनालहु तक्वा मिनकुम, तो तुम्हारे दिलों की नियत देखता है, तुम्हारे दिलों का तक्वा देखता है, किस नियत और किस तक्वे से और किस खलूस से तुम कुर्बानी कर रहे हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे दिलों का तक्वा देखता है, इखलास देखता है, और इबादत जो भी हम कर रहे हैं, इबादत अगर है तो उसके अंदर इखलास देखी जाती है। शक्लें नहीं देखता अल्लाह, सूरत नहीं देखता अल्लाह। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इन्नल्लाहा ला यंज़ुरु इला अज्सामिकुम वला इला सुवरिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम। अल्लाह तुम्हारे जिस्मों की तरफ नहीं देखता, इन्नल्लाहा ला यंज़ुरु इला अज्सामिकुम, तुम्हारे जिस्म तुम्हारी बॉडी की तरफ नहीं देखता, कितने बड़े बॉडी बिल्डर हो, कौन सी जिम जाते हो, तुमने जिम और पाउडर इस्तेमाल कर करके कितनी बॉडी बना ली अपनी, नहीं देखता अल्लाह। अल्लाह तुम्हारे जिस्मों की तरफ देखता ही नहीं है, वला इला सुवरिकुम, और तुम्हारी शक्लों की तरफ भी नहीं देखता कि तुम कितने हैंडसम हो, कौन सी कंपनी का फेस वॉश कर रहे हो, कौन सी क्रीम इस्तेमाल कर रहे हो, नहीं देखता अल्लाह। वला यंजुरु इला कुलूबिकुम, और तुम्हारे दिलों की तरफ देखता, अगर शक्लों सूरतों की कोई कदर कीमत होती तो अल्लाह की कसम हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाई कभी कुएं में नहीं फेंकते। वो यूसुफ की जब हजरत आयशा से यहूदिया औरत ने कहा था कि आयशा कुरान तो तुम्हारे नबी पर नाज़िल हुआ और तारीफ हमारे नबी की कुरान कर रहा है, तो हजरत आयशा ने कहा क्या, कहा कि देखो तुम्हारे कुरान में तो लिखा है कि जब बादशाहिद मिस्र की बीवी पर इल्जाम लगने लगा कि एक गुलाम को दिल दे बैठी, तो उसने सारी औरतों के हाथों में एक एक छुरी दे दी और सबके हाथों में एक एक फल दे दिया और कहा पकड़ो और काटो। उन औरतों ने जब फल काटना शुरू किया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा इन औरतों के सामने से गुजर जाओ। यूसुफ अलैहिस्सलाम जब उन औरतों के सामने से गुजरे तो उन औरतों ने मिस्र वालियों ने जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के चेहरे की खूबसूरती को देखा तो उन्होंने अपने फलों पर उंगलियां छुरियां नहीं चलाई बल्कि अपनी उंगलियों पर छुरियां चला ली। कुरान कहता है कत्तानाई दिया हुन्ना, उन्होंने अपने हाथों को काट डाला, और अल्फाज की ज्यादती माना की ज्यादती पर दलालत करती है, कता नहीं कत्ता न कहा, यानी उन्होंने उंगलियों को एक जगह से नहीं काटा बल्कि टुकड़े टुकड़े कर डाले, इधर से भी कटी इधर से भी कटी इधर से भी कटी। यूसुफ को देखा तो सेब पर छुरी नहीं चल रही उंगली पर, उंगली करके जमीन पर गिर रही है। और मिस्र वालियों ने जब यूसुफ को देखा तो कमा बशरा, अल्लाह की कसम ये तो इंसान लगता ही नहीं है, ये तो फरिश्ता दिखाई दे रहा है। इतने तो चिल्ला रही है वो यहूदी औरत, कह रही आयशा
कुरान तुम्हारे नबी पर उतरा और तारीफ हमारे नबी की हो रही है, यानी पूरे कुरान में मोहम्मद रसूलुल्लाह की खूबसूरती का जिक्र नहीं हुआ और हमारे नबी यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती का जिक्र हुआ, तो हजरत आयशा कहां बर्दाश्त कर सकती थी मेरे शौहर की तंकीस, मेरे शौहर की बुराई कर रही है। एक बात आजकल की औरतों की तरह थोड़ी थी। एक पीर साहब थे, उनकी बीवी उनको मानती नहीं थी, पीर भाग तेरे जैसे 336 फिरते रहते, बीवी से ज्यादा शोहर की कमजोरी कोई जानता थोड़ी है। तो वो कहता था मैं पीर हूं, वो कहती चल तेरे जैसे 360 फिरते रहते ना। एक बार उस औरत ने कहीं हवा में उड़ते हुए किसी को देख लिया तो अपने शोहर से कहने लगी कि सुनो पीर तो आज मैंने देखा था, अपने आप को उड़ते हुए पीर का क्या मतलब, अरे आसमान में आज मैंने देखा कि मुसल्ला बिछाए हुए एक आदमी हवा में उड़ रहा है, नमाज पढ़ते हुए जा रहा है। अब इसको पता नहीं कौन सा शौक चल रहा है, पीर को कहने लगा तुमने देखा कहां, उड़ते हुए देखा, हाँ मुसल्ले पे नमाज पढ़ते हुए देखा कहा, हवा में देखा। इसने कहा हाँ, अरे वो मैं ही तो था। पीर बोला अरे ये मैं ही तो था। उसकी बीवी फौरन तुम थे, हाँ मुझे लगा तुम थे, पति तेरे हो रहे तो वो नहीं आ रहा था, कमी निकाल दी उसके लिए, कमी निकाल दी, हाँ तेरे उड़ रहे थे, मैं मालूम था कि तुम ही हो गए क्योंकि तुम्हें तो उड़ना ही नहीं आता है, जिसको चप्पल पहनना ना आता हो, जिसको जूते पहनना उड़ना कैसे, तेरे तेरे मल्लत पहले तारीफ कर रही थी और जब शहर ने कहा कि मैं हूं तो कहा कि हाँ तेरे तेरे उड़ रहे थे, कमी निकाल दे। तो कुछ औरतें ऐसी होती है कि शौहर की हर अच्छी आदत में भी कमियां निकाल देंगी। तो हजरत आयशा के अंदर ये थोड़ी था, ये थोड़ी था। मेरे भाइयों से तसव्वुर करो कि हजरत आयशा ने जब ये सुना तो कहा आई यहूदिया अच्छा हुआ कि मिस्र की औरतों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न को देखा, मेरे नबी के हुस्न को नहीं देखा। अच्छा हुआ मिस्र वालियों ने उसने यूसुफ को देखा, उसने मोहम्मद नहीं देखा। यहूदिया कहने लगी अय आयशा अगर वो मोहम्मद रसूलुल्लाह के हुस्न को देख लेती तो क्या होता, अरे मिस्र वालियों ने यूसुफ को देखा तो चलो उन्हीं का की, तुमने कहा अच्छा हुआ कि उन्होंने यूसुफ को देखा मेरे नबी को नहीं देखा, अगर नबी को देख लेती मोहम्मद रसूलुल्लाह को तो क्या करती। हजरत आयशा कहती है उन्होंने यूसुफ को देखा तो हाथों की उंगलियां काट डाली, अच्छा हुआ कि उन्होंने मेरे नबी को नहीं देखा। लौराइना जमाल हबीबी लकतान कुलूबहुन्ना, अगर उन्होंने मेरे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह को देख लिया होता तो हाथों की उंगलियां नहीं काटती, अपने दिलों पर छुरियां चला ली होती, उन्होंने अपने दिलों को काट लिया होता। हुस्ने यूसुफ देखा तो हाथों की उंगलियां काटी, अगर हुस्ने मोहम्मद को देख लेती तो अपने हाथों की उंगलियां नहीं दिलों पर छुरियां चला लेती। और फिर समझाया आए यहूदिया मिस्र की औरतों ने हुस्ने यूसुफ देखा तो अपने हाथ की उंगलियां काटी, लेकिन मक्के और मदीने की औरतों ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह का हुस्न देखा तो अपना बेटा मैदान जंग में कटवा दिया, अपना भाई मैदान जंग में शहीद करा दिया, अपना शौहर और अपना भाई मैदान जंग में, अपना शौहर अपना भाई अपना बेटा मैदान जंग में कटवा दिया, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह की खूबसूरती का था। यहां तक कि एक औरत चीख चीख कर कहती है अरे मेरे बेटो कल जब जंग की आग में जाना तो एक एक करके चारों बेटे चले जाना। हजरत खंसा अपने चारों बेटों से कह रही है अरे मेरे बेटो कल जंग की आग भड़केगी, तुम्हारी पीठ पे तीर नहीं लगना चाहिए, हम तुम्हारे खंजरों को तुम्हारे सीने में लगता हुआ देखना चाहते हैं। आए मेरी औलादो आए मेरे बेटो तुम्हारी माँ ने कभी अमानत में खयानत नहीं की, जैसे तुम सबकी माँ एक है अल्लाह की कसम तुम सबका बाप भी एक है, तुम्हारे बाप के इंतकाल के बाद मैंने दूसरी शादी नहीं की है, तुम सब एक ही बाप के बेटे हो, मैं तुम्हें इस बात का पुख्ता यकीन दिलाना चाहती हूँ कि तुम्हारी माँ ने कभी अमानत में खयानत नहीं की है। अरे मेरे बेटो कल यहाँ नहीं तो मैदाने कल यहाँ नहीं तो जन्नत के दरवाजे पर मैं तुम्हारा इंतजार करूंगी, आए मेरे बेटो मैदाने जंग में तो हम खंजर या तीर तुम्हारी पीठ पर नहीं तुम्हारे सीने पर लगता हुआ देखना चाहते। फिर वो चारों बेटे चमके तापसिया में कूद गए, लड़े जो सन 16 हिजरी में हुई और
इतना लड़े कि चारों के चारों बेटे मैदान जंग में शहीद हो गए। जब इस चारों बेटों को मां के सामने लाया गया तो लोगों ने कहा कि आए खंसा, तुमने जो नसीहत की थी और चलते वक्त वसीयत की थी, तुम्हारे चारों बेटों ने तीर और खंजर अपने सीने पे खाया है, पीठ पर नहीं। तो उनको देखकर खंसा चीख उठी और चीख कर कहती है, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी शर्रफनी बिकत्लिहिम, तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए जिसने मुझे मेरे बेटों के कत्ल और शहादत से मुशर्रफ फरमाया। गौर करो मेरे भाइयों, हजरत आयशा ने क्या कहा था कि अच्छा हुआ कि उन्होंने हुस्न यूसुफ देखा, हुस्न मोहम्मद नहीं, हुस्न यूसुफ देखा। मिस्र की औरतों ने तो उंगलियां काट डाली, अगर हुस्न मोहम्मद देख लेती मेरे नबी का हुस्न तो दिलों पर छुरियां चला लेती। मिस्र की औरतों ने मक्के यूसुफ का हुस्न देखा तो अपनी उंगलियां काटी, और मदीने की औरतों ने मोहम्मद रसूलुल्लाह का हुस्न देखा तो अपने बेटे, अपने भाई, अपना शौहर मैदान जंग में कटवा दिया। मेरे भाइयों जरा तसव्वुर करो, इन तमाम चीजों पर गौर करो। हजरत आयशा ने ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया था। इस वाक्य को चाहो तो मियां बीवी के हुकूक पर भी बयान किया जा सकता है कि आजकल की औरतें तारीफ करना गवारा भी नहीं कर सकती है, सच्ची बात का भी एतराफ करना गवारा नहीं कर सकती है। मेरे भाइयों मैं बताना ही चाहता था आपको कि शक्ल तूरते नहीं देखता। देखो कहां से बात निकली, इन अल्लाह ला यंजुरु इला सामिकुम, अल्लाह जिस्मों को नहीं देखता, वला इला सुवरिकुम, और शक्लों को भी नहीं देखता। और अगर शक्ल तूरतों को देखा होता तो अल्लाह के नबी हजरत बिलाल की तारीफ करते हुए नहीं कहते कि बिलाल ऐसा कौन सा अमल करते हो तुम जिस मस्जिद में बैठे हैं वो बिलाल के हदीस की किताबें जिनके रंग को बताते हुए शर्माती नहीं है और कहती है कल हुमा, जिस तरीके से कोयले का काला होता है हजरत बिलाल का रंग कोयले से ज्यादा काला। ये हदीस के अंदर बिलाल के रंग के बारे में तस्किरा हुआ है, ऐसे काला रंग का तस्किरा, और इसके बावजूद अल्लाह के नबी कह रहे हैं कि बिलाल ऐसा कौन सा अमल करते हो कि मैंने मुझे जब जन्नत की सैर कराई गई तो मैंने जन्नत के अंदर तुम्हारे जूतों की आवाज सुनी, जूतों की आवाज। ये कौन बिलाल जिनके कलर और रंग के बारे में हदीसें ये कहती है, और अल्लाह के रसूल खान ने काबा में अजान देने का शर्फ उन्हीं को नवाजा, क्या बिलाल तुम ही अजान दोगे? मेरे भाइयों अजान देने का शर्फ उनको हासिल हो रहा है। कोई रंग और नस्ल का कोई जिक्र नहीं है कि कोई आदमी शक्ल सूरत की वजह से किसी को इमाम बनाया गया हो, शक्ल सूरत की वजह से किसी को मुअज्जिन बनाया गया हो, नहीं। मेरे भाइयों जिस महफिल में अल्लाह के नबी फरमा रहे थे उसी महफिल के अंदर बड़े बड़े रईस और चौधरी और सरमायादार और अमीर और पैसे वाले चीख चीख कर कहने लगा है बिलाल तुम्हारा निकाह नहीं हुआ, आए बिलाल उठो तुम शादी करना चाहते हो, कोई लड़की तुम्हें पसंद नहीं करती, मेरे घर चलो, मेरे घर में मेरी बेटी मौजूद है, चांद जैसी खूबसूरत है, खूबसूरती में मेरी बेटी का कोई जवाब नहीं है, आओ मेरे घर चलो और एक नजर मेरी बेटी पर भी डाल लो। आए बिलाल अगर मेरी बेटी तुम्हें पसंद आ जाए तो मैं अपनी बेटी का हाथ तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, आए बिलाल मैं अपनी बेटी का निकाह तुम्हारे साथ करने को तैयार हूँ। गौर करो नबी अकरम ने फरमाया बिलाल तुम कौन सा अमल करते हो कि मैंने तुम्हें जन्नत के अंदर तुम्हारे जूतों की आवाज सुनी। इतना सुनना था कि अरब के बड़े बड़े रईस और चौधरी अपनी बेटियां बिलाल को देने के लिए तैयार हैं। आए रईसो, आए अमीरो, आए चौधरी, आए सरमायादारो, अपना यूपी छोड़कर यहाँ आए हुए हो कुछ कमाने के लिए, अल्लाह तुम्हारे कारोबार में बरकत दे, अल्लाह तुम्हारे बिजनेस में बरकत दे, अल्लाह तुम्हारे रिज़्क़ हलाल में बरकत अता फरमाए कि तुम इतनी दूर से यहाँ चल के आए हो। लेकिन एक मायार ये भी देखो कि दीनदारी कैसा मायार है कि जब बिलाल ने फरमा, अल्लाह के नबी ने बिलाल की तारीफ की तो अरब के बड़े बड़े रईस और चौधरी अपनी बेटियां तक देने के लिए तैयार। आए बिलाल तुम्हारे निकाह में अगर मेरी बेटी आ गई तो तुम भी नेक अमल करोगे और तुम्हारी सोहबत में रह के मेरी बेटी भी नेक अमल करके वो भी जन्नत की मुस्तहिक बन जाएगी। मेरे भाई तसव्वुर करो क्या दीन का मायार क्या था, शादियों का मायार क्या था, निकाह का मायार क्या था। रमजान के इस महीने में इस मायार को भी अपने अंदर अपनाइए और अपनी बेटियों के लिए दीनदार और नेक रिश्ते तलाश कीजिए। अगर अल्लाह ने बेटियां दी हैं तो, लेकिन उम्मीद तो नहीं लगती है, बोल दिया हूं
कल सिर्फ एक चर्चे होंगे माशाल्लाह, बहुत अच्छी तकरीर, जैसे कोयल कूदती है बोलती है तो सुबह होके चर्चे होते माशाल्लाह कोयल कितनी सुरीली आवाज निकाल रही थी, लेकिन उसके बाद लोग कोयल को भूल जाते हैं, उस आवाज को भी भूल जाते हैं। मुझे मालूम है कि मेरी एक डेढ़ दो घंटे की तकरीर का हासिल क्या होगा, मुझे मालूम है इसका अंजाम क्या होगा, मुझे मालूम है जो किताब और सुन्नत पर मबनी बातें आपके सामने रखी जा रही है इन बातों का हासिल क्या होगा, कल क्या होगा और रमजान के बाद क्या होगा, मुझे अपना अंजाम और इन बातों का अंजाम मुझे मालूम है मेरे भाइयों। लेकिन फिर भी इस उम्मीद के साथ बोलता हूं कि अगर एक शख्स को भी अल्लाह ने हिदायत दे दी तो मेरे भाइयों शायद यही चीज मेरी नजात का दरिया बन जाए। मेरे भाइयों हश्र तो हमें भी मालूम है और हश्र अंजाम तो आप भी जानते हैं, इन तकियों का क्या, शब कदर में बहुत लंबी तकीरें नहीं होनी चाहिए है? अब तो ये बहस चल रही है कि होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, कभी साबित भी है नहीं है। मेरे भाइयों तकरीर तो पूरी फजर तक भी हो सकती है, सहरी तक भी हो सकती है, लेकिन असल मकसद ये है कि जिस मकसद के तहत ये रात यहाँ जो हम इबादत के लिए जो है इकट्ठे हुए हैं, हम इबादत करें और इबादत इंफरादी अफजल है। आप इंफरादी इबादत करें, अपने रूठे हुए रब को मनाएं, अपने रूठे हुए रब को मनाएं। साल भर शैतान ने हमारे दिलों में जो अंडे और बच्चे दिए हैं और जो हमारे भाई बनकर हमारे साथ उड़ते और बैठते हैं, आज तय करिए कि उनको हम अपना सगा दुश्मन समझेंगे, उनको खुला हुआ दुश्मन समझेंगे, और ये तय करिए यहां से और पढ़िए उड़ते बैठते चलते फिरते अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ्फा फ़ाफ़ु अन्नी, इस दुआ को अपना वजीफा बनाइए और पढ़िए। इन रातों में तादाद रकातें ज्यादा नहीं हो, रकातें भले ही कम हो लेकिन कयाम लंबा हो, रुकू लंबा हो, सजदा लंबा हो, है इस चीज की कोशिश करिए। हजरत आयशा फरमाती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कयाम क्या होता था, इतना लंबा हत्ता तवर्रत कदमाहु, के पैरों में वर्म आ जाया करता था। आज हम नमाज पढ़ते हैं और किसी से पूछो कि नफली नमाज है शब कदर में कितनी पढ़ ली, 200 रकाते पढ़ ली, 300 पढ़ ली, 400 पढ़ ली, अरे रकाते नहीं, कयाम लंबा हो। कयाम लैल का मतलब क्या है, कयाम लंबा हो, पढ़िए थक जाइए, जब बिल्कुल आप निढाल हो जाएं तो आप रुकू करिए और इतना लंबा रुकू करिए कि आपकी कमर थक जाए। पढ़िए सुभानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहमदिका अल्लाहुम्मा अग़फिरली, पढ़िए सुब्हुल कुद्दूस रब्बुल मलाइकति वर रूह, पढ़िए सुभान रब्बियल अज़ीम, और कोई गिनती इसकी मत कीजिए, जितना पढ़ सकते हो पढ़ो, जब थक जाओ नसें आपकी जवाब देने लगे तो उठ जाइए और कहिए समिअ अल्लाहु लिमन हमीदा। हजरत आयशा ही फरमाती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैं देखती इतना लंबा कयाम करते कि पैरों में वर्म आ जाता, रुकू करते तो इतना लंबा रुकू करते कि मैं सोचती कि उठना भूल गए, जब उठ जाते तो आप इतना लंबा फिर कयाम करते कि मैं समझती कि सजदा करना भूल गए, और जब सजदे में जाते तो लंबा सजदा करते कि मैं सोचती कहीं इंतकाल तो नहीं हो गया सजदे के अंदर, और जब सर उठाते तो दूसरा सजदा करने से पहले इतनी देर तक बैठे रहते, दुआएं पढ़ते कि हमें डर लगता, हमको ऐसा लगता कि दूसरा सजदा करना भूल गए। क्या ये हमारी नमाजों की कैफियत है, क्या इस तरीके की हमारी नमाजें हैं, हम तो कौवे की चोंचे मार रहे पढ़ रहे हैं, मार रहे बस और रात में जागना फिर क्या रह गया। यही वो रात है मेरे साथियों जो अल्लाह ने आपको नियामत गैर मुतरक्का की शक्ल में दी है। सहाबा ने कहा था कि अल्लाह के रसूल पहले जमाने की उम्मत कोई 200 साल, कोई 400 साल, कोई 900 साल जिंदा रहते थे, और जाहिर है जब उनकी उम्र लंबी होती थी तो इबादतें भी वो ज्यादा करते थे, इसलिए जन्नत में वो पहले चले जाएंगे और हमारी उम्र बहुत कम होती है 60-70 साल में, उसके बाद हम लोग बिल्कुल इंतकाल के करीब पहुंच जाते हैं, तो जाहिर है कि हमारी उम्र कम है तो इबादतें भी कम है, और इबादतें कम है तो हम जन्नत में बहुत बाद में जाएंगे, पहले दूसरे लोग चले जाएंगे। तो अल्लाह के नबी ने यही फरमाया था, क्यों हमारी उम्र कम है तो क्या अल्लाह ताला ने फी लैलतुन, हमें इस महीने में एक ऐसी रात दी है जिसकी इबादत 1000 महीनों की इबादत से बेहतर है। एक रात, पांचों जागना, पांचों में से कोई एक है, पांचों नहीं है, पांचों में से कोई एक है, और कौन सी है वो किसी को नहीं बताई गई है,
वो किसी को नहीं बताई गई है। जिसकी अहमियत ज्यादा होती है ना, तो उसको छिपा के भी रखा जाता है। अगर बता दिया जाए कि फला है, तो फिर आदमी पांचों जागेगा क्यों? मेरे भाइयों, जब इबादत 1000 महीने, और 1000 महीनों को आप डिवाइड कर लीजिए, 1000 महीने अरे 12 महीने की 1 साल, तो 12 से आप डिवाइड करिए 1000 महीने, तो 83 साल आएंगे, तकरीबन 83 या 84। 1 साल में रमजान आया, रमजान में पांचों रातें जागे तो एक रात में मिल गई, उस एक रात की इबादत 83 साल की इबादत के बराबर, 1 साल। अब जिसने 60 साल की उम्र पाई और 20 साल के बाद उसने रात जागना शुरू कर दिया, तो 40 साल पाए, और 40 सालों में 40 शबे कदर उसने पाई, एक रात का एक सवाब, 83 साल की इबादत, तो 40 रातें उसने जागी, तो 40 रातों को आप जोड़ लीजिए, और आप इसको मेरे भाइयों गुणा करके देख लीजिए, मल्टीप्लाई करके देख लीजिए कितना आ रहा है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, तुम पहले जमाने की उम्मतों से भी आगे बढ़ जाओ, खुलूस तो हो। अब हम इसलिए जागे कि चलो बीच बीच में कुछ यूपी के बड़े बड़े सेठ पाए खिलाते रहते हैं, कबाब खिलाते रहते हैं, पाव और बकरे का गोश्त भी खिलाते रहते हैं, हम जागेंगे भी और खाएंगे, हमारा मकसद ये हो तो सोचो वो पेटों पे पत्थर बांध बांध कर इबादतें कैसे करते थे, सोचो कि फिर हमारा हमारे अंदर खुलूस कहाँ रह गया है। ठीक है, अगर कोई खिला देता है अच्छी नियत से कि हमें सवाब मिले, तो कोई बुरी बात नहीं, आप खा लीजिए, पी लीजिए, लेकिन फिर इबादत में लग जाइए, लेकिन पूरी पूरी रात तो ज़हनी अय्याशियों का अड्डा मत बनाइए। मेरे भाइयों, कि हम चाय की दुकानों पर भीड़ लगाए रहें, हम कबाब और पराठों की दुकानों पर भीड़ लगाए रहें। मेरे भाइयों, हमारे यहाँ उत्तर प्रदेश के अंदर, लखनऊ के अंदर, एक मरतबा कोई बहुत बड़ा मंत्री वहां से गुजर गया अमीनाबाद से, और रात के 3 बजे ये मुसलमानों का हाल देखकर कहने लगा, हम कैसे मान लें कि ये मुसलमान परेशान है। लोग कहते हैं कि मुसलमान बहुत परेशान है और हुकूमत मुसलमानों पे जुल्म कर रही है, जो कौम रात के 3 बजे खा रही हो और इसको सिवाय कीमा और पराठे और पायों के कुछ दिखाई नहीं देता हो, हम कैसे मान लें कि ये कौम परेशान है, हम कैसे मान लें कि हुकूमत ने इनको परेशान किया, जबकि वो हुकूमत का मंत्री था। मेरे भाइयों, उसने भीड़ को देखकर अपने ज़हन से मुसलमानों पर चाहे कितना जुल्म और सितम करो, ये खाना पीना नहीं छोड़ सकती है, ये तासुर लेकर गया था वो अमीनाबाद। हम क्या तासुर दे रहे हैं दूसरों को, हम क्या तासुर दे रहे हैं? तो मेरे भाइयों, मैंने पुराने करीम की आयत जो पढ़ी है उसको बस थोड़ी सी मैं वजाहत ऊंची कर दूं। अल्लाह से डरो, यही डर पैदा करना है हमें, वल तंजुर नफ्सुमा कद्दमत लिगत, और हर इंसान को गौर करना चाहिए कि कल कयामत के दिन के लिए उसने कौन सी तैयारी कर रखी है, हर इंसान को गौर करना चाहिए कि कल कयामत के दिन के लिए उसने क्या भेजा है, कयामत के दिन के लिए उसने कौन सी तैयारी कर रखी है, हर इंसान को गौर करना चाहिए। कुरान की आयत में सब कुछ एहतिसाब नफ्स की उभारा है हमें, हर इंसान को गौर करना चाहिए कि कल कयामत के दिन के लिए क्या भेजा है। नबी अकरम से सवाल हो रहा है कि अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्र तो अभी इतनी नहीं हुई है कि आप बूढ़े दिखने लगे, आपकी झुर्रियां आ गई हैं, बुढ़ापा आपके ऊपर दिखाई देने लगा है, किस चीज ने आपको बूढ़ा कर दिया है, अभी आपकी उम्र तो ऐसी नहीं है कि बाल पकने लगे, आपकी उम्र तो अभी ऐसी नहीं है कि चेहरे पर झुर्रियां आ जाए और बुढ़ापा दिखने लगे, अभी आपकी उम्र ऐसी नहीं है, लेकिन मैं कबला वक्त बुढ़ापा देख रहा हूं। तो नबी अकरम ने इसका जवाब जो दिया, आए नौजवानों जवाब पर गौर करो, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हां मेरे साथियों, मुझे सूरह कयामा ने, मुझे सूरह दहर ने, मुझे सूरह नबा ने, मुझे सूरह कयामा, सूरह दहर, सूरह मुल्क और सूरह नबा जैसी सूरतों ने और सूरह हाक्का ने मुझे बूढ़ा कर दिया है। यानी इन सूरतों के अंदर कयामत का जो हौलनाक मंजर पेश किया गया है, कयामत का जो लर्जा देने वाला मंजर पेश किया गया है, मुझे इन सूरतों ने बूढ़ा कर दिया है, यानी कयामत के तसव्वुर में और इस टेंशन ने मुझे बूढ़ा कर दिया है, ये वो हस्ती कह रही है। मेरे भाई, जिस हस्ती को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताला ने जन्नती कहा है और जिसके बारे में हम और आप हर नमाज के बाद दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा रब्ब हाज़िहि दावतित तामा, और उसी में कहते हैं वबअथ मकामन महमूदा, अल्लाह हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह को मकाम महमूद अता फरमा। यूं हस्ती का हाल है,
ये तकवा हमारे अंदर आया कि नहीं आया, और रोजों ने ये तकवा हमारे अंदर पैदा किया या नहीं किया, ये तसव्वुर लेकर यहां से उठिएगा। अगर रमजान के महीने ने इस तसव्वुर को हमारे अंदर पैदा नहीं किया, हलाल चीजें आपने छोड़ी हैं, अब हर आदमी गौर करे, पूरा दिन तुमने रोजा रखा है, दूर रहे हो हलाल चीजों से भी, दूर रहे हो हराम चीजों से भी दूर रहे हो। हम मगरिब की अजान हुई, रोजा इफ्तार करने लगे, और इफ्तार करने के बाद इमाम साहब ने थोड़ी सी सूरत ने लंबी क्या कर दी, थोड़ी सी सूरत लंबी क्या कर दी, क्या आपको गुस्सा और आपका पारा गरम बड़बड़ाने लगे, और फिर बाहर निकले, और निकलने के बाद आपने घर पे जाने के बजाय, खाना खाने के बजाय, जेब से सिगरेट निकाली और उसको मुंह में लगाया और लाइटर चलाया और पीना शुरू कर दिया। मेरे प्यारे साथियों, गौर करने की बात है, यहीं पर ये सोचने की बात है कि रमजान के इस महीने में दिन भर तुम हलाल चीजों से भी रुके रहे, फिर क्या बात है कि रमजान के इस महीने ने तुमसे हराम चीजें नहीं छुड़वाई। हर सिगरेट चलाने वाला, बीड़ी पीने वाला, तंबाकू वाला, पान खाने वाला जरा तसव्वुर करे कि इस रमजान के महीने में अगर ये चीज नहीं छोड़ पाए तो फिर रमजान ने आपके अंदर कौन सा इंकलाब पैदा कर दिया, फिर रमजान की खुसूसियत क्या रह गई, फिर एक महीने के रोजे ने आपके अंदर कौन सा डर और कौन सा तकवा पैदा किया। अभी आप एक महीने अल्लाह से वादा कर रहे हैं कि अल्लाह मैं तो इतना बड़ा फरमा बरदार हूं कि तूने तो हलाल चीजों से रोका तो मैं नहीं खा रहा हूं, फिर रोजा इफ्तार करने के बाद हराम चीजें खाना कैसे शुरू कर देते हो। एक महीना अपने आप को कंट्रोल में नहीं रख सके और इफ्तारी के बाद फौरन सिगरेट लगे सूरह दुखान की तिलावत करना, मुंह से धुआं निकालना शुरू, जब इतना कंट्रोल नहीं कर सके तो सोचो कि रमजान ने हमारे अंदर कौन सी चीज पैदा की। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में अपनी बीवी उम्मे सलमा की गोद में लेटे हुए, यानी आपका सर उनके गोद में है, रान पर आपने अपनी लौंडी को आवाज दी, बुखारी का वाकया, आपने अपनी लौंडी खादिमा को आवाज दी, सुनो, उसने सुन लिया लेकिन नहीं आई। आपने दूसरी आवाज दी, उसने सुन लिया लेकिन नहीं आई। आपने फिर आवाज दी, उसने सुन लिया लेकिन नहीं आई। आपने अपनी बीवी से कहा, उम्मे सलमा जाओ जरा देखो तो क्या कर रही है वो। दरवाजा खोला तो देखा तो वो दरवाजे ही पे बाहर बैठी है और बकरी के बच्चे से खेल रही है। कहा कि क्या तुमने नबी की आवाज नहीं सुनी? उसने कहा सुना। फिर क्यों नहीं आई? उसने सर नीचे कर लिया। हजरत उम्मे सलमा अल्लाह के नबी के पास आई और कहा उसने तीनों बार आपकी आवाज सुनी लेकिन वो नहीं आई। आपने कहा बुलाओ। हजरत उम्मे सलमा गई, उनको बुलाया, आओ तुम्हें बुला रहे हैं अल्लाह के नबी। वो आई अंदर, आपने कहा बैठो, वो बैठ गई। गौर करना, आपने उससे पूछा क्या मैंने पहली बार तुम्हें आवाज दी तुमने सुना? कहा जी। दूसरी आवाज दी वो भी सुनी? जी। तीसरी आवाज दी वो भी सुनी? जी। फिर भी तुम नहीं आई? ओफ, सर नीचे कर लिया। इस वाक्य को जहां चाहो वहां बयान कर सकते हो, जिस मौजू पर फिट करना चाहो कर सकते हो। हजरत उम्मे सलमा ने कहा अल्लाह के नबी आपने तीनों आवाजें दी, उसने तीनों सुनी। आपने कहा बुलाओ, जब बुला और वो आई तो आपने उससे पूछा क्या मैंने पहली आवाज भी सुनी? यानी उम्मे सलमा की भी एक तरफा बात आपने अपनी बीवी की भी नहीं मानी। तहकीक कर रहे हैं उस लौंडी से, आवाज भी तुमने सुना? जी। दूसरी सुनी? हाँ। तीसरी भी सुनी? हाँ। फिर भी नहीं आई? सर नीचे कर लिया। ये वाकई हमें बतला रहा है कि कोई भी एरू वेरू तुम्हारे पास कोई भी खबर लेके आए, उस वक्त तक उसकी बात का एतबार ना करो जब तक कि उसकी तहकीक ना करो। उम्मे सलमा नबी की बीवी, कैसे कितना ज्यादा उनकी बात का यकीन करना चाहिए, लेकिन अल्लाह के रसूल ने उनकी बात भी एक तरफा नहीं मानी। आप अपनी लौंडी से पूछ रहे हैं, जब उसने इकरार कर लिया कि हाँ, तब का फिर भी नहीं आई, सर नीचे कर लिया। अल्लाह के नबी लेटे थे, बैठ गए, आपके कान में मिसवाक लगी हुई थी, आपने उस मिसवाक को निकाला, आपने उस मिसवाक को अपने कान से निकाला और कहना उसको करीब किया और वो मिसवाक उठाकर उसकी पीठ पे मारना चाहा, उसकी पीठ पर ऐसे करके मारना चाहा कि कांधे तक मिसवाक गई और रोक लिया और कहा जाओ, जाओ यहां से जाओ। हजरत उम्मे सलमा ने कहा अल्लाह के नबी उसको सजा दीजिए, अगर आप सजा नहीं देंगे तो सर पे चल जाएगी,
फिर भी आवाज सुनेगी और नहीं आएगी। जब आप मारना ही चाहते थे तो हल्की फुल्की सजा देना चाहिए था, और आप तो उसके ऊपर मिसवाक उठा चुके थे, एक दो मिसवाक मार देते ताकि उनको याद रखती आइंदा। आपको सजा देना चाहिए, आपकी मातहती में है वो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहां जो जुमला कहा वही रोजे की रूह है। आपने फरमाया उम्मे सलमा से, क्या है उम्मे सलमा, मैंने मिसवाक उठाई, मैंने सोचा इसको मारूं, हल्की सी सजा दूं ताकि आइंदा ऐसी गलत हरकत ना करे और मेरी आवाज कौन अनसुना ना करे। मुझे हक है, अपने खातिमा को अपनी लौंडी को मार भी सकता हूँ, हल्की फुल्की सजा दे सकता हूँ। लेकिन जैसी मैंने ये मिसवाक उठाई और उसको मारने के लिए मैं आगे बढ़ा और मिसवाक उसके कांधे तक गई, मेरे दिल में ये ख्याल आया, आए मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, आज जितना तुम इस लौंडी के ऊपर कादिर हो, कल तुम्हारा रब इससे ज्यादा तुम्हारे ऊपर कादिर है, कल इस लौंडी से ज्यादा उसका रब तुम्हारे ऊपर कादिर है। देख लो ये मार जो मार रहे हो, ऐसा ना हो कि उसकी गलती से ज्यादा हो, यानी उसने जो गलती की है उसकी गलती इतनी बड़ी सजा की हकदार ना हो, और मेरा हल्का सा ही मिसवाक मार देना उसकी गलती से कहीं ज्यादा ना हो जाए। अगर मैंने उसकी गलती से ज्यादा उसको सजा दे दी तो कल कयामत के दिन अल्लाह की अदालत में मेरा गरीबान पकड़ लेगी और अल्लाह की अदालत में मेरे ऊपर मुकदमा दायर कर देगी, इसलिए मैंने अपना हाथ रोक लिया। ये तकवे का वो मायार है, और ये ऐसे वैसे का नहीं, जर्जीस अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान का नहीं है, ये तकवे का मायार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं मेरे भाइयों जरा गौर करें आप। आपने कहा अगर मुझे अल्लाह का डर ना होता लाऊ जा तू की लिहाज सिवाक तो मैं तुझे इस मिसवाक से मैं तुझे सजा देता, इस मिसवाक से मैं तुझे मारता, लेकिन मुझे डर है कि कहीं मेरा इस मिसवाक से मारना तेरी गलती से ज्यादा ना हो जाए, इसलिए मैं सोचिए रमजान के महीने में आपने अपने मातहतों का कितना ख्याल रखा, आपके अंडर में काम करने वालों के साथ आपकी क्या हमदर्दी रही है, आपने कहीं उनका हक तो नहीं मारा है। बेचारा रोते की हालत में अगर एक घंटा देर से आया तो कहीं पूरे दिन की आपने उसकी मजदूरी खत्म तो नहीं कर ली है। इस रमजान के महीने में सोचिए और गौर कीजिए कि आपकी मातहती में काम करने वाले, आपके अंडर काम करने वालों पर आप जुल्म सितम तो नहीं कर रहे हैं। ये महीना गरीबों की हमदर्दी का महीना है, ये महीना गरीबों के साथ रियायत करने का महीना है और गरीबों की भूख और प्यास को एहसास दिलाने का महीना है कि एक महीना तो भूखे और प्यासे रहोगे तो साल के 12 महीने भूखे और प्यासे रहने वाले गरीबों का एहसास हमारे और आपके अंदर होगा। मेरे भाइयों सोचिए आप, उमर इब्न अब्दुल अजीज का वो दौर याद करिए, उमर इब्न अब्दुल अजीज का वो दौर याद करिए, वो दौर कि जब बीवी ने कहा कि 4 दिन हो गए कुछ खाने को नहीं मिला, पेट में बच्चा है, अमल है, मेरे पेट में आपकी अमानत है, मैं तो भूखी रह सकती हूं लेकिन इस बच्चे को अगर मैं खाऊंगी नहीं तो बच्चा परवरिश कैसे पाएगा। डॉक्टर भी कहते हैं कि मां को अच्छे से अच्छे आयरन और प्रोटीन लेना चाहिए ताकि बच्चे को ताकत मिले पेट में, मुझे कुछ नहीं मिल रहा है। फरमाया बीवी कहां से लाऊं, कोई नहीं। सब्र करो, रात की तारीकी में बीवी ने, उमर इब्न अब्दुल अजीज की बीवी ने अपनी लौंडी को भेज दिया बैतुल माल से, एक प्याला दूध उधार ले आओ, जब मुझे मिलेगा राशन में दे दूंगी। वो प्याला दूध लेकर आ रही है, दरवाजा खोलती है, उमर इब्न अब्दुल अजीज वुजू बना रहे हैं तहज्जुद की नमाज पढ़ने के लिए, लौंडी को आते हुए देखा और उसको देखा कि वो कुछ छिपाए हुए है, पूछा कि क्या है तुम्हारी चादर में, जाओ चादर हटाई तो कहा दूध कहां से लाई हो, कहा बैतुल माल से, किसने मंगाया, आपकी बीवी ने, क्यों, कहा 4 दिन हो गए अमीरुल मोमिनीन आपकी बीवी को कुछ नहीं मिला है, पेट का बच्चा मर जाएगा, इसलिए मैं थोड़ा सा दूध उधार लाई हूं उसको पी लेने दीजिए। उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने वो दूध का प्याला ले लिया और दूध का प्याला लेकर अपनी बीवी के पास बैठ गया, कहा बीवी ये तमाम मुसलमानों की अमानत है, मेरा प्याला दूध नहीं है इसलिए ये दूध तुम्हें बिल्कुल नहीं मिलेगा। कहने लगी मेरे शौहर मैं आपके तकवे के बारे में जानती हूं इसलिए मैंने उधार मंगाया है, कोई वैसे नहीं, अगले महीने मुझे राशन मिलेगा मैं वापस कर दूंगी। फरमाया मेरी बीवी इस बात की क्या गारंटी है कि अगले महीने तक मैं जिंदा भी रहूं या अगले महीने तक तुम जिंदा भी रहो,
नहीं ये दूध तुम्हें वापस करना ही पड़ेगा। उमर इब्न अब्दुल अजीज ने अपनी लौंडी से कहा ये दूध वापस करके आओ। बीवी चीख कर कहती है मेरे प्यारे हस्बैंड मेरे शौहर एक प्याला दूध पी लेने दीजिए, मैं इस बच्चे की जिंदगी के लिए बोल रही हूँ, अपने लिए नहीं बोल रही हूँ, इस बच्चे की जिंदगी के लिए। पढ़िए मेरे भाइयों तारीख खतीब बगदाद, सर अंदाजा लागत लगाइए तारीख खतीब के अंदर इमाम खतीब बगदादी नकल करते हैं कि उस औरत ने जब ये कहा कि इस बच्चे के लिए पी लेने दीजिए, अगर नहीं मिला तो पेट का बच्चा आपकी अमानत, पेट में मर जाएगी, बच्चा मर जाएगा। तो उमर इब्ने अब्दुल अजीज ने आंखों में आंसू भरते हुए फरमाया मेरी बीबी इस पेट के बच्चे से कह दो, अल्फाज पर गौर कीजिए, मेरी बीबी इस पेट के बच्चे से कह दो कि अगर मुसलमानों की अमानत में खयानत करके हराम माल से अगर तू जिंदा रहता है और माल हराम से तेरी जिंदगी बचती है तो फिर तेरा मर जाना ही बेहतर है, तू इस पेट के अंदर मर जाओ, तेरा मर जाना बेहतर है, मैं अपने पेट के बच्चे को मरता हुआ देखना गवारा कर लूंगा, लेकिन माल हराम अपनी बीवी को खिलाकर अपने बच्चे को बड़ा नहीं करना चाहता हूं। मेरी बीवी पेट का बच्चा मरता है तो मर जाने दो, मुझे इस बच्चे का मर जाना गवारा है लेकिन माले हराम खिलाकर इस बच्चे की परवरिश मुझे गवारा नहीं है। आज हम अपनी बीवी और बच्चों को क्या खिला रहे हैं गौर करो। रमजान के महीने में हिसाब नफ्स करो, हिसाब लो और फिर यह भी गौर करो अगर हमने माले हराम अपनी बीवी को खिलाया होता हलाल रिज़्क तो आज टिकटॉक पर बगैर दुपट्टों के और ओढ़नियों के आज वीडियो बनाने वाली हमारे घरों में पैदा ना होती। आज हमारे बहनों और बेटियों के जिस्म से उनकी कोख से कोई इब्ने तैमिया पैदा होता, सनाउल्लाह अमृतसरी पैदा होता, कोई अहमद इब्ने हंबल और इमाम मालिक पैदा होता, आज हमारी बहनों और माओं की कोख से कौन सी औलादें पैदा हो रही है, कैसी औलादें जन्म ले रही है, कहीं ये माले हराम खिलाने का नतीजा तो नहीं है। मेरे भाइयों इन तमाम चीजों पर गौर करें, गौर करें इन तमाम चीजों पर। हमारे हम लोग तो अंसारी बिरादरी से ताल्लुक रखते हैं, हमारे सूत चरखा चलाया जाता है, जब हैंड लूम लगते हैं हाथ के तो आप उस तरीके से समझ लेंगे, इसलिए इस वाक्य को बता रहा हूं। चरखा तो आप जानते ही होंगे, महात्मा गांधी का चरखा तो आपको याद ही होगा। तो सूत जो काटते थे तो इमाम अहमद इब्ने हंबल के पास एक औरत बूढ़ी औरत आई, एक बूढ़ी औरत, और बूढ़ी औरत आकर कहने लगी एक मसला पूछने आई हूं। जरा गौर करो, इमाम अहमद इब्ने हंबल से एक बूढ़ी औरत मसला पूछ रही है और मसला भी कहता कि इमाम साहब मैं सूत फिराती हूं, मैं दूसरों का सूत मजदूरी में काटती हूं, वो मुझे मजदूरी देता है। तो कुछ सूत मैं दिन के उजाले में काट लेती हूं और कुछ सूत मैं रात में जब चांद की रोशनी होती है तब मैं काटती हूं और मजदूरी दोनों की एक ही लेती हूं। यानी जैसे 10 रुपए, मैं एक मिसाल दे रहा हूं, जैसे 10 रुपए सूत फिराने का मैं दिन में सूरज की रोशनी में फिराती हूं उसका भी लेती हूं, और रात में जब चांद की रोशनी आती है हमारे घर में तो उसका भी मैं 10 रुपए लेती हूं उसमें जो फिराती हूं, तो क्या मेरे लिए जायज है या दोनों में कुछ फर्क करूं? तो इमाम अहमद इब्न हंबल ने फरमाया अरे अल्लाह की नेक बंदी, दिन में जब तुम सूरज की रोशनी में जब तुम सूत फिराती हो कस्टमर का तो ठीक है जो पैसे लेती हो ठीक है, और चांद की रोशनी में जो सूत फिराती हो उसकी दोनों की कीमत एक ले सकती हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो कहती है इमाम साहब अंधेरी रात में भी मैं सूत फिराती हूँ कस्टमर का, उस वक्त मैं चिराग जला लेती हूँ जिसमें मेरा तेल खर्च होता है, उसमें मैं चिराग जलाती हूँ जिसमें मेरा तेल लगता है, तो जब तेल की उस चिराग की रोशनी में जब फिराती हूं तो उसकी कीमत भी मैं उतनी ही लूं? फरमाया नहीं, चिराग की रोशनी में जो तुम सूत फिराती हो तो उसमें तुम्हारा तेल भी लगता है इसलिए उसकी मजदूरी थोड़ा सा ज्यादा ले सकती हो, और दिन की रोशनी में और चांद की रोशनी में जो सूत फिराती हो उसकी कीमत कुछ कम कर लो। अगर तुम दोनों की कीमत में कम नहीं करोगी, यानी जितनी उजरत तुम चिराग जलाकर तेल की रोशनी में चिराग की रोशनी में तो सूत काटती हो उसकी मजदूरी भी तुम उतनी लोगी, और दिन की सूरज की रोशनी में भी जो तुम सूत काटती हो उसकी भी मजदूरी उतनी लोगी, तो कयामत के दिन मुआखजा होकर पकड़ होगी तुम्हारी। इतना कहना था, वो और कहने लगी ठीक है अब मैं दोनों मजदूरी में फर्क करूंगी और अलग अलग मजदूरी में कस्टमर को ग्राहक को बता दूंगी। जब वो जाने लगी तो इमाम अहमद इब्ने हंबल रोते हैं,
हैं और रोते हुए लोगों से पूछते हैं, अल्लाह के बंदो मुझे बताओ ये औरत कौन है, ये बूढ़ी औरत जो कमर झुकी हुई है और टेक लगा के चलती है, इस उम्र में भी उसको तकवे का इतना ख्याल है कि वो पूछ रही है सूरज की रोशनी में सूद काटूं उसका कितना लूं और चिराग जलाकर सूद काटूं तो उसका कितना लूं, ये कौन है? लोगों ने बताया ये काजी, मशहूर काजी बशीर की बहन है। फरमाया ये मुझे उम्मीद लग रही थी कि वो काजी जिन्होंने पूरी जिंदगी किताब और सुन्नत के मुताबिक फैसला किया है ये किसी नेक और किसी पाक दामन इंसान की बहन या बेटी हो सकती है। आज मेरा शक बिल्कुल ठीक निकला है। जरा तसव्वुर करें, अब हम अपने ऊपर गौर करें, हम अपने बिजनेस में देखें, अपने कारोबार में देखें, अपने खाने पीने में देखें, हर एक चीज पर वाकया ज्ञान किया जा सकता है। आप क्या खा रहे हैं? अबू बकर से देखो, अपने गुलाम का लाया हुआ एक खजूर खा लिया और पता चला कि कहानत गढ़ के लाया तो पानी पिया, कह किया पानी पिया, कह किया और उसको निकाल दिया, और जब यकीन हो गया कि सारा निकल गया होगा मेरे भाइयों, तब जाकर कहते हैं कि हराम का जो एक लुकमा खाता है अल्लाह उसके दिल को काला कर, एक नुकता काला तो उसके दिल पर नुकता मिटा देता है, अगर वो तौबा कर लेता है तो नुकता मिट जाता है और तौबा नहीं करता है तो वो पूरे दिल को काला कर देता है, और जब इंसान का पूरा दिल काला हो जाए तो सोचने और समझने की सलाहियत खत्म हो जाती है उसकी, तो सोचने और समझने की सलाहियत खत्म हो जाती है कि माल हमारे पास कहां से आ रहा है। बिजनेस में देखो, बिजनेस के अंदर देखो कि हम क्या कर रहे हैं। जैसे हजरत उमर रात में गश्त कर रहे थे, एक लड़की और औरत का बिजनेस यही था कि वो दूध बेचा करती थी, तो एक बूढ़ी औरत अपनी बेटी से कह रही है बेटी पानी में दूध मिला दो, और बेटी जवाब दे रही है उमर का ऐलान नहीं सुना, हजरत उमर ने कहा जो पानी में दूध, जो दूध में पानी मिलाएगा उसको सख्त सजा दी जाएगी। तो बुढ़िया कह रही अपनी बेटी से, अरे उमर को क्या पता है, उमर को क्या पता, उमर थोड़ी आ रहा है देखने के लिए, मिला दो, अगर हमने दूध में पानी नहीं मिलाया तो बेटी तेरी शादी भी मुश्किल पड़ जाएगी। उस लड़की ने जवाब दिया मां मैं दूध में पानी नहीं मिलाऊंगी। कहा क्यों नहीं, जब उमर नहीं देख रहे तो मिला। कहा उमर नहीं देख रहे तो क्या हुआ, उमर का रब तो देख रहा है। उस लड़की ने जो जवाब दिया, उमर का रब तो देख रहा है, हजरत उमर की आंखों में आंसू आ गए और सुन लिया कि अगर तू दूध में पानी नहीं मिलाएगी तो तेरी शादी भी मुश्किल हो जाएगी। उमर फारूक चले गए, उस वक्त कुछ नहीं खा, सुबह होकर माँ बेटी दोनों को बुलवाया और कहा कि तुम्हारी बेटी है? कहा हाँ। इसकी शादी क्यों नहीं कर रही हो? कहा कोई लड़का नहीं है और हमारे घर के हालात ऐसे हैं। फरमाया क्या मेरे बेटे के साथ इसकी शादी करोगी? बुढ़िया के पैरों के नीचे से जमीन सरक गई। पूरा वाकया बता दिया, तुम दोनों की बहस मैंने सुन ली, मैं इस लड़की को अपने घर की बहू इसलिए बनाना चाहती हूं क्योंकि ये उम्र से नहीं उम्र के रक्त डरती है, ये उमर से नहीं उमर के रब से डरती है। और इस लड़की ने ये कहा उमर नहीं देख रहा तो क्या हुआ, उमर का रब तो देख रहा है। ये तसव्वुर पैदा करो मेरे भाइयों, अगर रोजों ने ये तकवा हमारे अंदर पैदा किया है तब तो ठीक, और अगर ये तकवा हमारे अंदर पैदा नहीं कर सके तो मेरे भाइयों कम मिन साइम लैस लहु मिन सियाम इल्ला जू, कितने रोजदार ऐसे हैं जो सहरी करते हैं और शाम को खाते हैं लेकिन भूखा मरने के सिवा उनको कुछ नहीं मिलता है। वह कम मिन काइम लैस लहु मिन कियाम इल्ला सहर, और कितने रातों के जागने वाले ऐसे हैं जो रात भर जागते हैं, इबादत करते हैं और सोचते हैं हमें कयामुल लैल का सवाब मिलेगा लेकिन आंखें खोलने के अलावा उनको कुछ नहीं मिलता है। मुझे अभी दूसरी जगह भी जाना है, मुख्तसर से खिताब के बाद मेरे भाइयों मेरे बहुत ही अजीज दोस्त हैं डॉक्टर फरीद सल्फी नौगढ़ के रहने वाले, वो इस वक्त अपने इलाज के लिए मुंबई में आए हुए हैं और किसी हॉस्पिटल में एडमिट हैं। कल मैं उनसे मिलके भी आया हूं, उन्होंने मुझसे दुआ की दरखास्त के लिए कहा था, तो उनके लिए मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको जो है शिफाए कामला और आजला अता फरमा, अल्लाह ताला हम सबको तकवा हमारे अंदर पैदा फरमा दे और हम सबको रमजान के महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हमारी इबादतों को कबूल फरमा ले और हमारे गुनाहों को मिटा दे, ऐ अल्लाह हमारे गुनाहों को नेकियों से बदल दे, ऐ अल्लाह इस महीने में जो भी तूने खैर व बरकात जो है तूने नाजिल की है और रखी है अल्लाह हमको उससे मुस्तफीज होने की तौफीक अता फरमा। मेरी माँ बहनों को भी रोजों की कदर करने की तौफीक अता फरमा, उनको पर्दे की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह रमजान का रोजा हमारी जिंदगी में एक नया इंकलाब पैदा फरमा दे, अल्लाह हमें इस रोजों से हमें सबक हासिल करने एक इबरत हासिल करने की तौफीक अता फरमा। और इलाहल आलमीन जब तक तू हमें जिंदा रख, इस्लाम पे जिंदा रखना, और जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हमारा खात्मा फरमाना। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन व आखिर दावाना अनिल हमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।